الأقوى اليوم التعليمين يا رب بالمصطفى وبالإخوة خصيرنا واغفر لنا وعظم مصير الكرامين بسم الله ربنا تبارك عظامنا يسين سقفنا كفى يا عين صاد كفايتها حميم عين سين قاف حمايتها فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. سايه مصطفى مايه مصطفى عزو نازي خلافت بلاك السلام يعني افضل الخلق بعد الرسول ثانية اثنين هجر بلاك السلام بارگاه رب عز الجلال میں اس کی شان کے لائق حمد و ثنا اس کے پیارے محبوب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی جناب میں کروڑہا حمد و ثنا کے بعد میرے انتہائی واجب الاحترام اچھی نبی مسجد صدر کے امام و خطیب حضرت علامہ مولانا صدیق عباسی صاحب سیدھا مشکور ہوں اور یہاں پر موجود جتنے حاضر محترم ہیں آپ سب خوش نصیب ہیں کہ آپ کا تعلق ایک تو اللہ کے گھر سے ہے اور دوسرا اس گھر سے اس مسجد سے کہ جس کی نسبت ایک طویل عرصے تک مبلغ الاسلام قائد اہل سنت حضرت علامہ مولانا شاہ محمد مولانا صدیقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ سے رہی ہے میں طویل عرصے کے بعد یہاں پر اعلان ہوا اور آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ کئی سال تک میری یہاں بولی بازار میں والد صاحب کی دکان تھی تو میں اکثر اس مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتا تھا اور حضرت کا کئی مرتبہ یہاں دیدار کیا تھا اور میں یہاں پیچھے لکی اسٹار میں معصوم شاہ بخاری علیہ رحمہ کا جو مزار ہے وہاں مسجد میں جب جمعہ پڑھانے کے لیے میرا تقرر ہوا جمعہ کی نماز پڑھنے کے بعد پڑھانے کے بعد اکثر یہاں سے جب گزرتا تو قبلہ دورانی صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی خطبے کی آواز آ رہی ہوتی تو میں بائک کھڑی کر کے ان کا خطبہ سنتا اور اس کے بعد یہاں سے روانہ ہوتا عجیب یادیں ہیں اور عجیب نسبتیں ہیں مجھے اشفاق کوٹھاری صاحب نے بتایا کہ یہاں سن 1958 سے لے کر 60 تک آپ کے والد محترم سفیر اسلام مبلغ اسلام حضرت علامہ مولانا عبدالعلیم صدیقی میرٹھی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بھی یہاں تشریف فرما رہے ہیں اور اس کے بعد 1960 سے لے کر سارے ظاہری مبلغ اسلام شاہ احمد دورانی صدیقی رحمۃ اللہ تعالی کا تعلق اسی مسجد سے رہا اور قرآن کی بہاریں ہو سکتا ہے کہ آپ نے بہت سے ایسے ہوں گے نوجوان جن یہ بہاریں نصیب نہیں ہوں گی لیکن بہت سے ایسے بزرگ ہوں گے کہ جو ماہ رمضان میں ماہ رمضان نے تہجد کے اوقات میں یہاں پر آ کر ان کے پیچھے قرآن سماعت کیا کرتے تھے قرآن پڑھانے کا بھی قرآن کی تلاوت کا بھی عجب انداز تھا اللہ تعالیٰ ان کے مزار پر انوار پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے اور حسین اتفاق ہے کہ آج خلیفہ اول خلیفہ بلا فصل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرس مبارک کے موقع پر یہاں جمع ہے اور دورانی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بھی صدیقی تھے
अजीब उसका इत्तेफाक है। और पूरी हयात के बाद सिद्दीकियत की लाज रखी है, जैसा सिद्दीकी होना चाहिए उसकी लाज रखी है। और सबक पढ़ा गया, सबक पढ़ा गए कि सिद्दीकी अगर हो तो ऐसा हो। सिद्दीकियत सिद्दीकी अकबर की अल्लाह को ताला की हयात के बाद अगर इसको पढ़ा जाए तो हर सफ में, चाहे वो नेकी का मामला हो, इबादत का मामला हो, दीन इस्लाम का मामला हो, अल्लाह ताला की राह में देने का मामला हो, हर सफ में सैयदना सिद्दीकी अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अव्वल नजर आते हैं। नेकी के हर शोबे में अव्वल निकले। मर्दों ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया सैयदना सिद्दीकी अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। अच्छा जी, मक्का मुकर्रमा में खाने काबा में दीन इस्लाम में सबसे पहला जो खुतबा इरशाद फरमाया वो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। अपना माल हमेशा उनका जिक्र है कि जिन्होंने अपना माल, अपना तन मन धन हमेशा अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की बारगाह में पेश किए रखा, वो कि जो तीन रोज तक गारे सौर में इस हाल में रहे कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और आप के सिवा कोई दूसरा इंसान नहीं था। और हाल ये था कि मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दीदार सैयदना सिद्दीक अकबर कर रहे हैं और मेरे आका अलैहिस्सलाम की नजर के सामने आपके सहाबी सिद्दीक अकबर हैं रज़ियल्लाहु तआला। आका अलैहिस्सलाम गुफ्तगू फरमाते हैं तो सैयदना सिद्दीक अकबर समाप्त करते हैं, सैयदना सिद्दीक अकबर बात करते हैं तो मेरे आका अलैहिस्सलाम उस गुफ्तगू को समाप्त फरमाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। किसी एक जात के इतने अल्फाज, क्या आप सिद्दीक भी हैं, आप अतीब भी हैं, आपको अफवाफन भी कहा जाता है, आपको यारे घर भी कहा जाता है और हम आपको यारे मजार भी कहते हैं। ये अलकार किसी आम शख्सियत ने नहीं दिए। जहां तक सिद्दीकियत का मामला है, सिद्दीक कहते किसे हैं? एक होता है सादिक और एक होता है सिद्दीक। सादिक भी सच बोलने वाले को कहा जाता है और सिद्दीक भी सच बोलने वाले को कहा जाता है, लेकिन दोनों के मामले में फर्क क्या है? और अब आप फरमाते हैं कि सादिक वो होता है जो जबान से सच बोले और सिद्दीक वो होता है कि जो जबान से भी सच बोले और दिल से भी सच्चा हो। और अल्लामा मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह ताला ने फरमाते हैं कि सिद्दीक सादिक वो होता है जो जैसे वाकया हुआ वैसे बयान करे, उसमें झूठ की आमोजिश न करे। और सिद्दीक वो होता है जो कहे अल्लाह ताला वो फरमाते हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या अबू बकर, ये अबू बकर, इन अल्लाह कद सम्माक सिद्दीक, तेरा नाम किसी और ने सिद्दीक नहीं रखा, बेशक अल्लाह तआला का बताया कि तेरा नाम सिद्दीक रखा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जहां तक अतीब की बात है तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अंता अतीक लिल्लाह, ए मेरे अबू बकर, ए मेरे अबू बकर, तू अल्लाह की जानिब से जहन्नम की आग से आजाद है। जहां तक अफवाह की बात है, अफवाह कहते हैं बुद्धवार तहव्वुल मिजाज। कुरान करीम में सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मुताबिक है कि इन इब्राहिम लअव्वाह मुनीब, कि बेशक इब्राहिम बड़े तहव्वुल मिजाज बुद्धवार थे, अल्लाह ताला की बारगाह में बहुत रुजू करने वाले थे। इब्राहिम नबी रहा
उनकी तहमुल मिजाजी की वजह से, उनकी बुद्धबाजी की वजह से अफवाह उनकी रकम से याद किया जाता है। आपका एक लकब है हलीम, एक लकब है हलीम। इसके बारे में रिवायत में यह दर्ज है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ तशरीफ फरमा है और अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी वहां पर मौजूद है। इतने में जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और आकर आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में सलाम अर्ज किया और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तरफ देखा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज की, या रसूलुल्लाह ये अबू कहाफा के बेटे हैं। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्रील क्या आसमान वाले भी ये जानते हैं? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने क्या जवाब दिया कि या रसूल अल्लाह ये जमीन वालों से ज्यादा आसमान वालों में मशहूर है, और आसमानों में इनका नाम हलीम कहा जाता है। तो एक जात के इतने अल्काबात होना और वो अल्काबात किसी आम आदमी की तरफ से ना दिए जाना, बल्कि या तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को सलाम ने वो अल्काबात अदा फरमाए, या फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर अलैहिस्सलाम की विसादत से आपको ये अल्काब अदा फरमाए। और सिद्दीक एक वजह ये भी है कि जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शबे मेराज आसमानों पर तशरीफ ले गए, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा, वहां से आसमानों पर और हर पूरी कायनात की सैर फरमाई, अल्लाह ताला से मुलाकात का शरफ आपको अता फरमाया गया और फिर आग की आग ने जमीन पर कायनात में वापस तशरीफ ले आया और ये हुआ आग की आग जंजीर की हिलती रही पुस्तक की राह पर एकदम से अर्श गए आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कुफार को खेलने का मौका मिला, अबू जहल अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास पहुंचा और कहने लगा कि अबू बकर अगर तू ये कहे, अगर किसी ने यूं कहा कि बिलवाद के कलील हिस्से में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा चला गया, मस्जिद अक्सा से आसमानों की जानिब चला गया, अल्लाह ताला से मुलाकात कर ली, जन्नत दोज़ख हर चीज का मुशाहदा फरमाया और फिर आग की आग में वापस भी आ गया। अगर कोई शख्स ये दावा करे तो उन्होंने तो तुम उसके बारे में क्या कहते हो? सैयदना सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बड़े समझदार, बड़े फहीम, बड़े ज़कीं, बड़े ज़हानत थे, उस दौर के कामयाब बिजनेसमैन थे। आपका जो माल था इस दौर में कहा जाता कि बहुत फरमाए करते थे और आस पास के जितने शहर जितने ममालिक थे वहां पर आपका माल माले जाना चाहे करता था, जगह जगह घूमते रहते थे। आगे बताओ, क्योंकि समझदार आदमी ना किसी की बातों में नहीं आता, हम ना समझते हैं किसी ने अगर कुछ कहा फौरन डिसीजन कर लिया, बाद में मालूम होता कि वो बात थी नहीं, शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। तो आपने समझदारी का कुछ ज्यादा फर्क है फरमाया, ये बताओ ये कहा किसने, बोलने वाला कौन है? तो अबू जहल ने बड़ा तंज करते लगा, क्या बताओ जिस पर तुम ईमान लाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको तुम नबी मानते हो रसूल मानते हो, ये दावा उन्होंने किया है। जब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला ने ये सुना तो तारीखी जुमला इरशाद फरमाया वो कहीं न उसदिकुह भी अब आदम जाने का, अगर मेरे नबी ने फरमाया तो मेरे नबी अगर इससे बढ़कर भी कुछ फरमाते तो खुदा की कसम मैं उसकी भी तस्दीक करता। तस्दीक फरमाई करामत तक सिद्दीक अकबर बनता है।
और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम से जहां मोहब्बत का मामला आ जाए, कहते हैं कि मोहब्बत का ठाठे मारता हुआ समंदर, एक दरिया जो अंदर ही अंदर मुझे जाते हैं। नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का मामला हो, आपकी जात का मामला हो, तो सैयदना सिद्दीकी अकबर की अल्लाह ताला ने मामूली मोहब्बत नहीं फरमाया, टूटकर मोहब्बत फरमाई। इस्लाम लाने से पहले भी हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के काफी करीब रहे थे और जानते थे कि ये सादिक और अमीन है, सिर्फ और अमानत का मजमू है, जानते थे। जब इस्लाम में दाखिल होता है, इस्लाम में दाखिल होने के बाद अब हर वक्त हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और मायत, किसी हाल में जुदा नहीं हुए, किसी अहम मौके पर जुदा नहीं हुए, हर वक्त हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की बरकत है। दो सने हिजरी में जंगे बदर हो, तीन में जंगे बहुत हो, ताश में खंदक हो, छह सने हिजरी में सुलह हुदैबिया हो, सात में जंगे खैबर हो, आठ में फतेह मक्का हो और नौ में गज़वे तबूक हो, कोई अहम मौका ऐसा नहीं कि जिसमें मेरे मुस्तफा अलैहिस्सलाम की शाना बशाना से यहां तक के फिर दो सन हिजरी में गज़वे तबूक के बाद ही आका अलैहिस्सलाम ने आपको हज के लिए रवाना फरमाया था, आप अमीरुल हज थे उस वक्त। और फिर इन मालिकों ने जहां पर जरूरत पेश आई वहां पर जान की बाजी लगाने से दरेज नहीं किया। मौला अली के मतदान की अल्लाह ताला उम्मत से मौजूद है तो बोला अली खुद बोले, खुद फरमाने लगे, ये बताओ कि तुम में हम में सबसे ज्यादा बहादुर कौन है? सबने कहा हुजूर आपने, कहा नहीं, मैं तो कमाना हूं, ताकतवर हूं, अपने जोड़ों वाले से लड़ता हूं, लेकिन एक ऐसा भी है जो बजाय कमजोर है, नफीस है, लेकिन उसे मैंने देखा कि जंगे बदर के मौके पर जब हमने हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के लिए अलीश बनाया, छपड़ा बनाया, खैबर बनाया, आज भी उस जगह के आसार मौजूद हैं, अल्लाह ताला सबको वहां की इजाजत अता फरमाए। तो काफी हमने बनाया और आका अलैहिस्सलाम वहां तशरीफ फरमा रहे, अब हम आपस में मशवरा करने लगे कि यहां पर कौन ऐसा हो कि जो हमारे प्यारे नबी की हिफाजत करे, अपनी जान से बढ़कर की हिफाजत करे। फरमा करें कि फवतना ही मादना मिलना आहदू इल्ला अबू बकर, कहा कि करीम था कि हमने से कोई आगे बढ़ता, लेकिन सबसे पहले जो आगे बढ़ने वाला था, सबसे पहले आगे बढ़कर जो कहने वाला था कि मैं अपनी जान की बाजी लगाकर अपने प्यारे हबीब की हिफाजत करूंगा, वो अबूबकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु। सुभान अल्लाह। मौला अली फरमाते हैं इसलिए मैं कहता हूं कि हम में सबसे ज्यादा बहादुर अगर कोई है तो अबूबकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु है। सुभान अल्लाह। और फिर इसके साथ जब शबे हिजरत का मामला है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमा रही है, ये कोई हादसाती वाक्य नहीं था, ये कोई ऐसा वाक्य नहीं कि जो अचानक हुआ हुआ, हिजरत का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों को दिया। अब मुसलमान चौक दर चौक मदीना मुनव्वरा की तरफ जाना है, तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु बारगाह मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आए, या रसूलुल्लाह सब मुसलमान यहां से जा रहे हैं, मुझे भी हुक्म दे कि मैं भी जाऊं, इजाजत लेने के लिए आए। तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अड़ा दस्ते की आप आकर वो बगैर थोड़ा रुक जाओ, मुझे लगता है कि मुझे भी यहां से कूच यानी यहां से हिजरत करने का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से दिया जाएगा।
रुक गए। इधर से जुबैर अलैहिस्सलाम को सलाम आया और आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में इमाम हाकिम रहमतुल्लाह तआला ने इसे रिवायत फरमाते हैं तो قال لجبريل جبريل علیہ السلام سے آقا علیہ السلام نے پوچھا کہ اے جبریل میں تو حاجی مار لگا میرے ساتھ ہجرت کرنے کے لیے کون جائے گا میرے ساتھ ہجرت میں کون ہوگا تو جبریل علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ آپ کے ساتھ ہجرت مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تک ہوگا और उसके बाद से अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला उन्होंने तैयारी शुरू फरमा दी अपनी दो पत्नियों को फरमा फरमाया यानी उन्हें बबूल के पहनने की तरह शुरू की ताकि चुस्त हो जाए तैयार किया और यहां तक कि शब हिजर जब आका अलैहिस्सलाम अचानक अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के कारशाने पर पहुंचे तो वहां सलाले इश्क मुस्तफा सैयदना सिद्दीक के अकबर के पास पहुंचा और उनको तैयार होने को कहा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पूछा कि वो क्या बात है तुम्हें मालूम था कि मैं आने वाला अस्की या रसूल अल्लाह जब से आपने मुझे फरमाया था कि वो बदर तो हिजरत में मेरे साथ होगा उस दिन के बाद से हर रात में तैयार रहता हूं तुम मेरे आका आ जाए और मैं यहां से रुखसत हो जाऊं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह यहाँ पर एक बात और भी असर होगा कि जो बाप की बोलियां बोलते हैं किसी को देखो तो वो साबा इकराम के बारे में दुश्मन तराजी करता है अजीब और गरीब बातें कहना शुरू कर देता है किसी को देखो तो वो आले बेतरबा के पीछे पड़ जाता है ईमान का तकाजा यह है कि दोनों से मोहब्बत करनी है ईमान का तकाजा यह है दोनों जमातों के लिए कोई नेगेटिव बात सुनने के लिए हमारे कान बहरे होने चाहिए हमें सुनना ही नहीं है हमें दोनों जमात की तारीफ के सिवा कुछ नहीं सुनना यह हमारा ईमान होना चाहिए कि नजर ही होना चाहिए तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े मोहब्बत मेरी जगह पर मेरे बिस्तर पर रहोगे मेरे पास कुछ अमानतें हैं तुम उसके बाद लौटाते हुए मेरे पास वापस मदीना मुनव्वरा पहुंचोगे तो भला अली रजी अल्लाह को बताया उन्होंने बताया कि शब हिजर अबू बकर मेरे साथ होगा अरे बड़ी नाजुक बात कह रहा हूं आसान अंदाज में कि बात आपके दिल में उतर जाए मेरे पास भी बड़ा अहम इमाम है फरीद मंदिर के वाला मेरे पास आए मेरे पास ठहरे मैं उसकी हिफाजत का इंतजाम भी करूंगा उसकी मेहमान नवाजी भी करूंगा कहीं जाना होगा तो खुद साथ जाऊंगा आपका भी यहां होगा अगर मैं खुद साथ ना जा सका तो मैं ऐसे बंदे को साथ करूंगा कि जिसकी जो उसकी अहमियत को जानता हो जो उसकी हिफाजत कर सके मंजिल तक बगैर किसी खौफ खतर के उसे पहुंचा सके मौला अली मुतदर रजी अल्लाह तआला को कौन है आपके चचा साहब भाई है मौला अली रजी अल्लाह तआला को इतने बहादुर और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के लिए चांद की परवाह न करने वाले जो उनके सामने हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली हिजरत के मेरे साथ अबू बकर होगा अगर मौला अली रजी अल्लाह तआला के दिल में जरा सी बात भी होती सैयदना सिद्दीक अकबर के लिए तो क्या फरमाते या रसूल अल्लाह ने आप उनके साथ ना जाए मैं आपके साथ जाऊंगा मौला अली के मुतदर रजी अल्लाह तआला ने खुशी का इजहार फरमाया ये बात ये साबित करती है कि मौला अली भी जानते हैं कि हम सहाबा में सबसे ज्यादा
ذات نبی علیہ السلام سے کوئی عشق و محبت کرتا ہے اور جان کی بازی لگائے گا اور بغیر کسی خوف و خطر کے بغیر کسی نقصان کے منزل مقصود تک پہنچائے گا وہ محمد صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو کی تعداد ہاتھوں نے دروازہ تھی ان کا بیان
नहीं है, सब नजर मारेंगे, किसी पर एहसास भी नहीं आएगा, बल्लू में मारा जाएंगे कुछ पता ही नहीं चलेगा, किसी पर इल्जाम भी नहीं आएगा, उनकी सारी तकबीरें धरी की धरी रह गई। तो अब क्या हुआ कि वहां से निकले तो सीधा कहां पहुंचे, एक बंदा हो बड़ा मशहूर भी हो, उसकी एक्टिविटीज सबको मालूम होती है, मजहबी आदमी है तो मस्जिद में होगा, अपने दामोदर के मदरसे में होगा या अपने घर पर होगा, उसकी टाइमिंग सबको मालूम होती है, उसका जो स्केड्यूल होता है सबको मालूम होता है। अब यहां से पूछे कि हजरत को फला साहब इस वक्त कहां मिलेंगे, आप कहेंगे वो मस्जिद में होंगे, अगर वहां ना मिले तो मदरसे में होंगे, वहां ना मिले तो अपने घर पर होंगे। कुफार को भी पता था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मस्जिद में नहीं तो अपने कारखाने दस में है, वहां नहीं तो तीसरा मकाम और मदर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला का होकर रहते हैं। वहां से भागते हुए वहां पहुंचे, वहां सैयदा असफर रजी अल्लाह तआला था, बाकायदा हजरत अस्मा रजी अल्लाह तआला अन्हा के चेहरे मुबारक पर थप्पड़ मारा, जगह को किया माफ भी था, लेकिन उस ने खातून ने एक लफ्ज भी उसे नहीं कहा कि कहां पर ये अमानत की हिफाजत, मार खाई बताया नहीं, राज इफ़्शा नहीं किया, पूरा खजाना रास्ता मेरे नबी अलैहि सलाम के पास है। और फिर हाल ये था कि यहां सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु जब इस्लाम में दाखिल हुए थे तो 40,000 दिरहम अपने पास थे, ठीक है ना, हुजूर नबी करीम अलैहि सलाम के हुक्म के मुताबिक, अबू बकर फला मुसलमान है, इसका आका इस पर जुल्म कर रहा है, इसे खलीफे आजाद कर दो, खलीफे आजाद फरमा कर है, बिलाल रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु को भी खलीफे आपने आजाद फरमाया। अल्लाह
काम बढ़कर तुझे तो बड़ा समझदार समझ सकता, तू तो बड़ा मशहूर कारोबारी आदमी है, कारोबारी आदमी कभी घाटे का सौदा नहीं करता। मैं तो तुम्हें अकल पर हैरान हूं कि तुमने क्या सौदा किया है। और वह क्या कहा, बिलाल की मेरी कीमत नहीं थी, बेकीमत था। वो क्या जानेगा कीमत है उनकी, बेकीमत था। मैंने तुझे रेट बढ़ा बढ़ाकर बताए, तूने कम भी नहीं करवाए और मुझे उसकी कीमत दी और तू बिलाल को लेकर चला गया। तुझे पता है कि मार्केट की कीमत क्या है इसकी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुस्कुराते हुए फरमाया, फरमाया कि बेवकूफ तू है। कहा नहीं बेवकूफ हूं, मेरे बेश कीमत से बेचा है, मूल मांग की कीमत वसूल की है। कहा बेवकूफ है, अरे तुझे बहुत कम पैसे मांगे थे, खुदा की कसम मेरी सारी दौलत, मेरा सारा माल, मेरी सारी प्रॉपर्टी को तो खरीद कर आजाद करने का हुक्म किसी और ने नहीं दिया, नबी अलैहिस्सलाम ने दिया। सुभान अल्लाह, सब कुछ मांगता है मुझे, सब कुछ। सुभान अल्लाह, परवाने को जवाब तो बिल्कुल कबूल, बस सिद्दीक के लिए खुदा का रसूल बस। इतनी बात याद रहे। तो किसी ने पूछा कि आपका पसंदीदा मशवरा क्या है, पसंदीदा मशवरा क्या है। तो कहा कि मेरा पसंदीदा मशवरा यह है, अन नज़ुरु इला वजह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक आशिक वो होता है कि जिसको दीदार नहीं होता, और वो कहता है कि एक मरतबा दीदार हो जाए। लेकिन उस इश्क का कमाल देखिए, उस आशिक के इश्क का कमाल कि बार बार देखा, बार बार दीदार किया, फिर भी किसी ने पूछा कि आपका पसंदीदा मशवरा क्या है। कहा सुन, मेरा पसंदीदा काम है यही कि मेरे सामने मेरे मुस्तफा तशरीफ फरमा हो और मैं उनके चेहरे को बार बार देखूं, बार बार देखता हूं, तब तक ये मेरा पसंदीदा काम है। सुभान अल्लाह। फिर वहां से गारे सोर आना, फिर गारे सोर में भी सारी तकलीफें बर्दाश्त करना। मैं जब पहली मरतबा हारे सोर पर चढ़ा हूं तो काफी तकलीफ रास्ता है, बंदा थक जाता है, प्यास लग जाती है, एक तमाना से तमाना आदमी भी 1 किलोमीटर से ज्यादा है ऊपर चढ़ना, इतना आसान थोड़ी है। लग पता जाता है जब ऊपर बंदा पहुंचता है, नीचे देखे तो नीचे काले छोटी छोटी नजर आती है, ऊपर देखे तो उसका किनारे का पता ही नहीं होता, चोटी का पता ही नहीं होता, इतना आसान नहीं। लेकिन क्या कहिएगा कि सैयदना सिद्दीक अकबर के बाद मुकाम हो तो देखा कि आका ने इस्लाम सलाम पंचों के बल चल रहे हैं, और जब उस पहाड़ के पास पहुंचे, जबल सोर के पास पहुंचे, तो उन्होंने देखा कि पंचों से खून रस रहा है, जख्मी है। सैयदना सिद्दीक अकबर के बाद मुकाम उन्होंने हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को अपने कांधों पर सवार करवाया और वारिस इंसान के दिल में, फरमाया कि जब तक सैयदना सिद्दीक अकबर
एक मौके पर गार ही में थे, फरमाया कि अबू बकर आपकी चादर कहाँ है? अस्किया रसूलुल्लाह सारी सुराखों में दाखिल करती है, सुराख बंद करती है, अब तो कुछ बाकी नहीं बचा। तो आका अलैहिस्सलाम ने दोनों हाथों को उठाया और उसके बाद ये दुआ की, اللهم اجعل ابا بكر في درجتي في الجنه معي، اے میرے اللہ میرے ابو بکر کو جنت، صرف جنت نہیں، فرمایا کہ میرے ابو بکر کو جنت میں میرا بڑا سنا تھا۔ سبحان اللہ، میرے مصطفیٰ کتنے راضی ہوئے، کتنے راضی ہوئے، اور یہ محبت کتنے فرق آقا علیہ السلام بھی اپنے ساتھی سے بے انتہا محبت فرماتے ہیں۔ یہ نہیں فرمایا کہ یا بابک انت صاحبی فی الغار وصاحبی فی الحوض علی الحوض، کہ ابو بکر تو غار میں بھی میرا ساتھی تھا، تو حوض کوثر پر بھی میرے ساتھ تھا۔ سبحان اللہ۔ اور امت سے فرمایا کہ کسی قوم کے لیے تو جائز ہی نہیں ہے اگر ان میں ابو بکر ہو تو ابو بکر کے سوا کوئی اور عبادت کرے یہ جائز ہی نہیں ہے۔ میرا ابو بکر وہ ہے جس کے لیے حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا۔ اور پھر سب سے بڑھ کر وہ جو سارا مال لا کر آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر دیا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو کے موقع پر فرماتے ہیں کہ جب آقا علیہ السلام نے عطا کرنے کا حکم دیا، اللہ کی راہ میں دینے کا حکم دیا، بڑی سختی کا زمانہ تھا، کہا کہ میں نے سوچا کہ آج ہم بڑے کو پیچھے چھوڑوں گا نہیں، کیوں آج نہیں کو آگے بڑھوں گا، میرے پاس مال نہیں تھا۔ کہا کہ آدھا مال اللہ کے رسول کی بارگاہ میں لے آیا، بڑا خوش تھا کہ آج میں نیکیوں میں آگے بڑھ جاؤں۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ دنیاوی معاملات میں کسی سے آگے بڑھ جائے، اس کے پاس ایک کاروبار تو میرے پاس بھی اتنا کاروبار ہونا چاہیے، اس کا مال ایک کروڑ ہے میرا کیوں نہیں ہوگا، میرا کیوں ہونا چاہیے، اس کے پاس ایک گاڑی تو میرے پاس دو، اس کے پاس ایک گھر تو میرے پاس دو ہونے چاہیے۔ ان چیزوں میں مسافر، ان چیزوں کی دوڑ جو کہ کوئی فائدہ مند نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ والی جان بن جائے۔ صحابہ کرام کی کوشش ہوتی تھی کہ نیکیوں میں آگے بڑھ جائے، نیکیوں میں دوڑ رہا ہے کون آگے بڑھتا ہے، کون زیادہ نفع غافل پڑتا ہے۔ اللہ اکبر، کہتے ہیں کہ میں دیکھتا ہوں آج خوش کام ہوتا ہے، آج نیکیوں میں پیچھے چھوڑ ہوتا، اتنے میں دیکھتا ہوں کہ آئے سردار عشق مصطفیٰ میرے بکر آئے رضی اللہ تعالیٰ، اللہ رسول اللہ کے رسول کی بارگاہ میں مال پیش کیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے لیکن بات ہم تک پہنچے نا، فرمایا کہ ابو بکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ اور الفاظ دیکھیں، یہ نہیں فرمایا یا رسول اللہ سارا مال لے آیا جتنا ہے بھی نہیں، اس کی یا رسول اللہ گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ گیا، گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کا رسول چھوڑ گیا، میرے لیے وہی کافی ہے۔ پھر جبریل علیہ السلام آ کر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں وہ سلام پیش فرمایا، اور صرف ان کی بارگاہ میں نہیں بلکہ عرض کی یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ آپ کے ابو بکر کو بھی سلام پیش فرماتا، سبحان اللہ، اور ان سے پوچھیے کہ اس حال میں اپنے رب سے راضی ہے نہیں۔ اللہ اکبر، یہ پھر مقام و مرتبہ تھا، کہتے ہیں نا کہ بیان ہو کس زبان سے مرتبہ سے بھی یہ ادب کا، بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا کہ اے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا، الہی نام فرما خادم صدیق اکبر ہو، تیری رحمت کے صدقے واسطہ صدیق اکبر کا، اور فرمایا کہ لٹایا راہ خدا میں، لٹایا راہ خدا میں گھر بار بار اس محبت سے کہ لٹ لٹ گیا، اللہ اکبر، فرمایا کہ لٹایا رائے حق میں گھر بار بار اس محبت سے کہ لٹ لٹ کے حسن گھر بن گیا،
गया सिद्दीक के अंदर, सुभान अल्लाह, फिर रुक के हसन से बन गया सिद्दीक के अंदर, नबी अल्लाह का ये आपकी हालत ये बड़ी खुशखुशी ने आपकी हिम्मत दे सकी है। और सबसे बढ़कर कुरान को जमा करने का मौका उस वक्त आपने देखा, इस बात की जरूरत महसूस कर पाई, कुरान को एक मसाफ में जमा फरमाया। आज कुरान को जमा देखते हैं कि सैयदना सिद्दीक अकबर का फैजान है, फिर मुर्तदीन का फितना उठा, आपने कोई ख्याल नहीं फरमाया उनके खिलाफ ऐलान जिहाद, फिर ज़कात के मुनकिरीन का फितना उठा, हम ज़कात नहीं देते, यहां तक कि सहाबे किराम ने अर्ज़ किया या अमीर मोमिनीन थोड़ा सा नबी कीजिए, फारूक आज़म के रखे उस वक्त भी या अमीर मोमिनीन थोड़ा नबी कीजिए, हालात सही नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी इंसान हुआ है, उम्मत मुश्तबे नहीं है, कोई कहां है कोई कहां है, हालात सही नहीं है, जब हालात सही होंगे तब देखा जाएगा। तो जवाबन हालांकि इंतहाई हलीमत का दिया जहां भी फारूक आजम रजी अल्लाह तआला को कभी किसी बात पर मिजाज में गजब आता तो सिद्दीक अकबर समझाते, लेकिन आज सिद्दीक अकबर फरमाने के वक्त नहीं गया हुआ, तू तो दीन मौला के बड़ा सख्त मिजाज था, खुदा की कसम अल्लाह ताला के रसूल की बारगाह में कोई रस्सी का एक टुकड़ा भी देता था बदले सका, आज अगर इनकार करेगा तो मुकदर से नहीं छोड़ेगा, सुभान अल्लाह, परिंदे भी अगर मेरी गोटियां नोच नोच कर खा ले मैं तब भी इस नशे को वापस नहीं बुलाऊंगा, इसलिए कि इस नशे को मेरे मुस्तफा ने बनाया, इतनी हिम्मत ही नहीं है। सुभान अल्लाह, दो साल तीन माह ग्यारह दिन आपकी खिलाफत रही और दो माह तक फितनों के खिलाफ मुकाबला किया, खत नबूवत का मामला आया, मुसलमान का साथ जंग ये बहुत बड़ी मशहूर है, और ये वो जंग थी जो सख्त तरीन जंग थी, सारे अजवाज में मुसलमानों की शहादत एक तरफ थी और इसमें शहादत एक तरफ थी, मदीना मनोरम मर्दों से खाली हो गया था, किसी को रुख सकते नहीं गई कि खत नबूवत का मामला है, सारे पहुंच चुके अल्लाह अकबर, और जब वहां गए खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला की सरबराही में और फिर हजरत बाशी ने वो कारनामा से अंजाम दिया कि मुसलमान का जात को वासे जन्नत फरमाया, सुभान अल्लाह, और फरमा कर कहा कि एक मर्तबा हालत कुफर में उम्मत के बेहतरीन शख्स को शहीद किया था हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला, आज उसका बदला उतार दिया, आज उम्मत के सबसे बदकिरदार को सबसे बुरे आदमी को मेरे वासे जन्नत किया है, एक माह तक फितनों का मुकाबला किया, और फिर उसके बाद जब ये सारे फितने दम तोड़ गए फिर आप फतह की तरफ जाने पड़े, इराक और शाम इस जानेब आपने फतुहात हासिल की, कहने का मकसद यह है कि सैयदना सिद्दीक अकबर के वहां मुतालिमों की तालीम उनका ये यही पैगाम है कि इस्लाम में आगे दाखिल का होना आता इधर आता उधर ये नहीं चलेगा, मैं नमाज पढ़ता हूं मैं रोजे रखता हूं मैंने हज भी किया ज़कात भी देता हूं लेकिन कमाई मेरी हराम की है नहीं चलेगा, मैं सारी इबादत करता हूं सूद का रिश्वत का लेन देन करता हूं नहीं चलेगा, उस दौर में अगर बैठ जाते ना कि यार ज़कात ही अदा नहीं कर लेना बाद में देख लेंगे, नहीं नहीं, फितनों के बावजूद सैयदना सिद्दीक अकबर के अल्लाह तआला ने उसकी सरगोशी फरमाई, क्यों कि दीन इस्लाम की हुकूमत कहता है कि पूरी के पूरे दाखिल हो जाओ, कल वो ज़कात का इंकार कर रहे हैं आगे बढ़कर वो रोजों का इंकार करेंगे, आगे बढ़ेगा वो हज का इंकार कर देगा, फिर आगे बढ़ता है कोई नमाज का इंकार कर देगा, तो इस्लाम अपनी असल सूरत में बाकी ही नहीं रहेगा, लिहाजा फितना जैसे ही उठा सैयदना सिद्दीक अकबर के अल्लाह तआला ने उसे कला का माफ फरमाया उसे खत्म फरमा दिया, ये पैगाम है, ये पैगाम है कि इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल, और
जहां कहीं इस्लाम के खिलाफ कोई हमला आवर हमला करे किसी भी अंदाज में, तो उसका भरपूर मुकाबला किया जाए। अपने अपने दायरे में रहते हुए, अपनी हुदूद पे उबार देते रहते हुए उसका भरपूर मुकाबला किया जाए। और आज का दौर जो है ना, अब वो लड़ाई का दौर नहीं रहा, अब असले का दौर नहीं रहा, अब जो कौमों के माबे जंगे हैं ना, अब इस वक्त फिफ्थ जनरेशन में खड़े हुए हैं। अब वो जंगों की सुंदर बड़ी तब्दील है, आजकल मीडिया के जरिए जंगे लड़ी जा रही है। पड़ोसी मुल्क की किसी खातून ने जो रहनुमा थी उनकी है, उसने कहा था हमें अब पाकिस्तान से भी जंग लड़ने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि हमने अपनी सकाफत अपना कल्चर उनके घरों में दाखिल कर दिया है फिल्मों के जरिए ड्रामा से। आप बड़े बुरा बुरा कहते रहे फिल्मों की देखिए, हमारा बच्चा बच्चा आज मुंह से क्या कुछ नहीं कहता, रात का लफ्ज इतने आसानी से निकल जाता है। आज हमारी शादी ब्याहों में मुख्तलिफ रसूमात को देखे तो सारी रस्में वही नजर आती है ड्रामा में फिल्मों में देख देख कर। तो मुसलमान ना कर रहे सिर्फ जबानी दर में काफी नहीं है, अमल भी हमें किरदार अदा करना होगा और तालीमी मैदान के लिए भी आगे बढ़ना होगा। जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, अगर आगे नहीं बढ़ेंगे तो मुकाबले नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए हर एतबार से दीन इस्लाम जो है तो हमें अपने आप को दुश्मनों के खिलाफ तैयार करना है, और जहां भी इस्लाम के खिलाफ कोई हमला हो हमें अपने अंदाज से उसका मुकाबला करना है। और इसी तरीके से जब बारगाह मुस्तफा की बात आ जाए तो फिर किसी को नहीं देखना। ये हमें सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने दर्स दिया है, ये उनका पैगाम है कि सारी बातें एक तरफ, अब वो कहावत हम ईमान नहीं लाते बारगाह मुस्तफा में थे, किसी बात में बदतमीजी करते हुए बात ऊंची आवाज ऊंची हो गई, आपके बेटे सैयदना सिद्दीक अकबर के ऊपर चढ़ गए, आगे मेरे मुसलमान की बारगाह में आवाज दीजिए रखे हुजूर नबी करीम अलैहि सलाम ने डाटा तुम्हारे वाले थे, आज ऐसे ना करना। मैं तो कहता हूं वालिदैन से मोहब्बत करना, वालिदैन के हुकूक की अदायगी करना भी किसी ने सिखाया तो मेरे मुसलमान ने सिखाया। ये सही ना जिंदगी अकबर पैगाम दे दिया कि मेरे मुसलमान की मोहब्बत को इलाया आएगा तो चाहे वो मेरा बाप क्यों ना हो उसकी परवाह नहीं करता। आज हम कहते हैं ना कि जी फला ने कर दिया फला ने कर दिया, हम क्या कर सकते हैं, आप अपने अंदाज से, ये नहीं कि रोड़ों पर निकल आए और अपने ही मुल्क के तोड़ फोड़ शुरू करते हैं, इसको भी जा सकते हैं वो तो खुश होते होंगे कि देखो किया हमने और ये अपने नुकसान कर रहे हैं। पर पूर्ण अंदाज में जिस तरीके से हमला होता है ना उसी तरीके से जवाब देना चाहिए और पूर्ण तरीके से अल्लाह तआला हमारे हाल पर रहम फरमाए। और मैं बात को आखिर की तरफ लेकर जा रहा हूं, जब वफात शरीफा होने लगी तो तीन वसीयतें फरमाई। एक बड़ी वसीयत तो ये थी कि मेरे मरने के बाद मेरे निसाब के बाद मेरा जनाजा मसाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे के बाहर रख देना और इजाजत तलब करना, इजाजत मिल जाए तो वहां दफना देना, इजाजत ना मिले तो फिर मुसलमानों के कब्रिस्तान में मुझे दफन कर देना। ये अलग वसीयत थी। फिर तीन वसीयतें हो, एक वसीयत की थी कि मेरा मैंने जितनी तनख्वाह की है 2 साल 3 माह 11 दिन जो तनख्वाह मिले दी है मेरी फड़ा फड़ा जमीन बेच कर ये सारी तनख्वाह मेरे कुर्बान में जमा करवा देना। सबक सीखना चाहिए हमारे जो सियासी रहनुमा है, जो हमारे हाकिमीन है, आजकल तो कोई मामूली सी बाइक पर आता है या जब सियासत में आता है मामूली सी कार होती है नहीं भी होती, लेकिन तो किसी मनसब पर विराजमान हो जाए फिर उसके बाद गुट खसरों पर वो बाजार गर्म होता है, अपने मनसब से हटता है। तो बचपन में सुनते थे लाखों, जरा बड़े में तो करोड़ों, फिर कुछ अरसा पहले अरबों की बात आती है, खरबों की बात आ जाती है, इतने अरसा से इतने ऐसे सुनती हो जाते हैं कहां से लाए।
की कौन कहा रहा था। मैं बड़ी बड़ी हैरत करता हूं जब एक जवानी के लिए होती है किसी और किसी इदारे से कि भाई आप जो है ना हमारे मुल्क पाकिस्तान की आवाम का टैक्स उनसे आपको तनख्वाही दी जाती है। तो मैं कहता हूं कि कहने वाले को शर्म आनी चाहिए कि तुम जो सियासत में हो पार्लियामेंट में हो चाहे वो सूबाई असेंबली हो चाहे कौमी असेंबली हो तुम्हें तनख्वाह कहां से दी जा रही है। सही बात। तुम्हें क्या इस बात का पूछना है कि एक एक मुशीर के पास एक एक वजीर के पास दादाजार कार्ड हो कितनी कितनी कार्ड उनके हवाले कर दी जाए उनकी बिजली मुफ्त उनके टेलीफोन के बिल मुफ्त सारी चीजें मुफ्त। फिर कहते हैं कि बिल्कुल इम्तिहान है अपने खर्चों पर कीजिए गरीबों को मजीद इम्तिहान न डाले। सही सिद्दीक अकबर के अल्लाह तआला की खिलाफत का पहला दिन था कारोबार करते थे कोई कठी उठाई जा रहे वाह फारूक आजम ने अल्लाह तआला को आप या आपके लिए जमीन कहा जाए कहा मुझे बिजनेस तो करना है अगर आप कारोबार करेंगे तो इस मुल्क को कौन संभालेगा। फिर जो आम आदमी के रहन सहन की तरह आम आदमी की तनख्वाह की तरह आपकी तनख्वाह रखी हुई गर्मियों में दो जोड़े सर्दियों में दो जोड़े अगर पुराने हो जाए तो फरमाया कि मैं तुम माल में जमा करवाऊंगा और फिर दूसरे ले लूंगा। ये था और वो भी जितना लिया था तनख्वाह मिली थी फरमाया कि फलां जमीन बेचकर सारी तनख्वाह का आता था सारे पैसे बैतुल माल में जमा करवाता था। दूसरा आपकी खिलाफत के दौर में तीन चीजों का इजाफा हुआ एक यमनी चार्टर शौकी क्या क्या बिल्ली होती है वो थी और एक गुलाम था और एक मुकनी थी तीन चीजों का इजाफा हुआ अल्लाह अकबर। फरमाया कि ये तीनों चीजें बैतुल माल में जमा करा था है कोई किसी इतना इतनी इतनी जुरत है कि अपने मनसब से उतरने के बाद लोगों के सामने आए और आकर कहे कि इसको जो सवाल पूछना है उससे पूछे मेरा इंतजाम करे। किसी में इतनी जुरत है कि आए और कहे कि ये सारा माल बैतुल माल में जमा करा दिया जाए इससे हमारा कोई वास्ता नहीं अल्लाह। और फिर इसके बाद तीसरी वसीयत कहा कि मेरी कफन को तीन चादर देना दो चादर मेरे वजूद में मौजूद है बस एक चादर खरीदना और मुझे कफन देकर मुसर कर देना। ऐसे जब हुक्मरान हो ऐसे खलीफा हो नबी अलैहिस्सलाम की हर मामले में इत्तबा करने वाले हो तो फिर आपकी मैयत मुबारक का आपका जनाजा जब मजारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा गया और मौला अली ने मुर्तजा रजी अल्लाह तआला फरमाते कि मैं नहीं जा सकती इजाजत चाहता है कि इसे दफन कर दिया जाए कि तेरे के खुद ब खुद दरवाजे खुल गए और अंदर से आवाज आई अदखिल हबीब इला हबीबी देर किस बात की है रुका क्यों है आज हबीब को हबीब के पास ले जाया जो यारे गार भी थे पूरी जिंदगी के यार थे यारे मजार भी हैं और इंशाअल्लाह जब रोजे कयामत जब इंसान को उठा जाएगा उठाया जाएगा तो सबसे पहले हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम उठेंगे और उनकी मरियत में सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला को उठाया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला की सिद्दीक दिल से इत्तबा करने की तौफीक नसीब फरमाए। आज 22 जमादुल उखरा की शब भी है आज भी कल भी इशारे सवाब खूब कीजिएगा अल्लाह ताला के सदके में हमारे मुल्क पाकिस्तान को भी अच्छे नेक साले होना नसीब फरमाए। मैं दिल के बात कराई उससे कच्ची मेरे मस्जिद के इमाम खतीब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ दुआओं के अल्लाह तबारक व तआला हजरत के लिए मोहम्मद ने इजाफा फरमाए और इस मस्जिद की तमाम इंतजामिया और मुझे चूंकि एक ही शख्स का नाम याद है मोहतरम जनाब अशफाक बहुरी साहब उनका नाम याद है और इसके अलावा हमारे मुजीर साहब हैं
इन सब को दो जान की खुशी और रहमत बरकत नसीब फरमाए, इस मस्जिद को इसी तरह अजीम शान मरकज बनाए जिस तरह मौलवी साहब रहमतुल्लाहि अलैह के दौरे मुबारक में था। अल्लाह ताला इस मस्जिद को नमाजों से इसी तरह महफूज फरमाए और ये सब मिलकर इस अल्लाह ताला के घर की खिदमत में है। अल्लाह तबारक व तआला इनको दीन और दुनिया की भलाई अता फरमाए।